नमस्कार, आप सभी को सुंदर स्वास्थ्य चैनल में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, बहुत लोग रात में सोने के समय उनका खर्राटे आते हैं। अगर आप भी इसी प्रॉब्लम से पीड़ित हैं तो आज कुछ ऐसे बात करेंगे जिससे आपका खर्राटे आना बंद हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं क्या है ये सब उपाय। पहला चीज़ है, जो लोग सीधा सोते हैं, पीठ के बल सोते हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा खर्राटे आते हैं, क्योंकि हमारा जो नेक है, गला है, वो बेंड हो के रहता है, जिसके कारण हम ठीक तरह अपना ब्रीदिंग नहीं कर सकते हैं। नाक के थ्रू हमारा जब ब्रीदिंग नहीं हो सकता है, हम मुंह खोल के ब्रीदिंग करते हैं, जिसके कारण खर्राटे आते हैं। इसीलिए जब भी आप सोए, ट्राई करें लेफ्ट की तरफ मुड़ के सोए, ताकि हम लोग का जो स्पाइनल कॉर्ड है वो सीधा रहेगा। उसके साथ हम लोग का जो गले में ब्रीदिंग का पाइप है वो भी सीधा रहेगा और हम नाक से ठीक तरह ब्रीदिंग कर सकते हैं। मुंह खोलने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। इसीलिए आप हर वक्त लेफ्ट की तरह मुड़ के सोए। दूसरा चीज़ है, अगर आप सिगरेट पीते हैं या स्मोकिंग करते हैं, स्मोकिंग करने से हमारा लंग्स खराब होने लगता है। लंग्स के ऊपर नेगेटिव इफ़ेक्ट्स पड़ते हैं, लंग्स में कैंसर होता है। उसके साथ हम लोग का जो नाक है, नाक के अंदर उसके जो धुआं है जाने से हमारे नाक से जब म्यूकस निकलता है, वो म्यूकस धीरे धीरे टाइट होकर स्टिफ हो जाता है, जिसके कारण हम लोग ठीक तरह ब्रीदिंग नहीं कर सकते अपने नाकों से। इसीलिए रात के सोने टाइम हम मुंह खोल देते हैं और हम लोग का खर्राटे आता है। इसीलिए अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग करना बंद करें। तीसरा चीज़ है ओवरवेट। जैसे बहुत लोग हैं अपने हाइट जितनी है उनकी वेट उनसे ज़्यादा होती है। जैसे अगर आपका हाइट 5 फुट है तो आपका वेट 50 से 55 के बीच में रहना चाहिए। लेकिन अगर आपका वेट 55 से ज़्यादा है तो आप ओवरवेट हैं, जिसके कारण आप जब सोते हैं आपका लंग्स प्रेस हो जाता है, आप ठीक तरह ब्रीदिंग नहीं कर सकते हैं। तो इसीलिए आप अपना वेट कमाएं और आपका वेट मेंटेन करके रखें, ताकि आपका ब्रीदिंग में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। वेट जब कम रहता है, हम लोग के चेस्ट, लंग्स और लीवर के ऊपर कोई भी इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है, जिसके कारण हम ठीक तरह ब्रीदिंग कर सकते हैं। इसीलिए हम हर वक्त अपना वेट अपना हाइट जितना है वैसे ही रखेंगे। जैसे अगर आपका हाइट 5 फुट है तो वेट 50 से 55 तक रहना चाहिए। नेक्स्ट चीज़ है, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा दारू पीते हैं, जब आप दारू पी लेते हैं तो आपका बॉडी बहुत रिलैक्स हो जाता है। आप कैसे, कब और कहाँ सोते हैं आपको पता भी नहीं चलता है। इसीलिए जब भी आप दारू पीते हैं तो आप अनकॉन्शियस रहते हैं और आपके बॉडी के ऊपर आपका कोई भी कंट्रोल नहीं रहता है। ज़्यादा से ज़्यादा दारू पीने से हम लोग का लीवर ख़राब होने लगता है, और ऐसा भी देखा गया है जब हम लोग का लीवर ख़राब होता है, वो धीरे धीरे हमारे लंग्स को भी अफेक्ट करता है और लंग्स में ठीक तरह हम ब्रीदिंग नहीं कर सकते। लंग्स ख़राब होने से हम लोग का ब्रीदिंग के ऊपर प्रॉब्लम आता है, जिसके कारण हम लोग का खर्राटे आते हैं। इसीलिए हम लोग ट्राई करेंगे कि दारू पीना छोड़ दें। दारू पीना छोड़ने से हम सुस्त रहेंगे और खर्राटे आना भी दूर हो जाएगा। पांचवा चीज़ है, अगर आपको ज़्यादा सर्दी होता है, सर्दी और जुकाम होने से आपके नाक में बहुत सारे म्यूकस आते हैं, आपके चेस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा म्यूकस रह जाते हैं, जिसके कारण आप ठीक तरह ब्रीदिंग नहीं कर सकते हैं। आपका लंग्स बहुत टाइट हो जाता है, जिसके कारण आपका ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है और उस समय आप मुंह खोल देते हैं और मुंह से आप जब ब्रीदिंग करते हैं तो आपके खर्राटे आते हैं। तो आप अपने
अगर आपको ज़्यादा सर्दी होता है या जुकाम होता है, उसको आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? पहला चीज़ है, हर वक्त आप विटामिन सी खाना खाएं। विटामिन सी आपको ज़्यादा से ज़्यादा नींबू, आंवले में मिल जाता है, इसीलिए आप ये दोनों को आप बहुत मात्रा में खाएं। जैसे सुबह आप खाली पेट गुनगुने पानी में एक नींबू को निचोड़कर अगर पिएंगे तो आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा और आपके शरीर में जो म्यूकस फॉर्म हुआ होगा अपने चेस्ट में, वो धीरे धीरे घटने लगेगा। उसके साथ आपके नाक में जो म्यूकस फॉर्म हुआ होगा और टाइट हो गया होगा, वो भी धीरे धीरे घटने लगेगा। उसके साथ सर्दी के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा आंवला मिलता है, तो अगर आप दिन भर 1 या 2 आंवले खाते हैं तो उससे भी आपके शरीर को विटामिन सी ज़्यादा मिलेंगे और आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा। आपका ठंडी, सर्दी और जुकाम नहीं होंगे, जिसके कारण आप ब्रीदिंग के प्रॉब्लम से दूर रहेंगे और आपको खराटे नहीं आएंगे। और एक बहुत असरदार घरेलू नुस्खा है, अगर आप इसको रात को सोने से 4 या 5 घंटे पहले करते हैं तो आपको रात में खराटे नहीं आएंगे। इसके लिए आपको चाहिए गाजर, सेब, नींबू, अदरक और ऑरेंज का जूस। आप ये सारी चीज़ों को मिलाकर एक अच्छा जूस बनाइए। ये सारे चीज़ों को मिलाने से आपके शरीर में बहुत मात्रा में विटामिन सी और विटामिन ए और विटामिन ई जाता है, जो आपके शरीर में जो म्यूकस फॉर्म हुआ होगा उसको घटाएगा और आपके ब्रीदिंग में बहुत हेल्प करेगा, जिसके कारण आपका खराटे नहीं आएंगे। तो दोस्तों, आज आपको पता चला कि खराटे आने के क्या सब कारण होते हैं और उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। आज के वीडियो के लिए इतना ही। आपके साथ फिर से मुलाकात होगी और एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे विदाई दे रहती हूँ। नमस्कार।